एक छोटे से गांव में सोनू नाम का लड़का रहता था। उसे जानवरों से बहुत प्यार था। एक दिन उसे जंगल में एक तोता मिला जो बोल सकता था। तोता बोला, मुझे आजाद करो, मैं तुम्हें मजेदार जगह दिखाऊंगा। सोनू ने तोते को आजाद कर दिया। तोता उसे लेकर बादलों के ऊपर उड़ गया। वहां रुई जैसी मिठाई के पहाड़ थे, चॉकलेट की नदियां बह रही थीं और पेड़ों पर टॉफियां लटक रही थीं। सोनू खुशी से झूम उठा और बोला, वाह, ये तो सबसे मजेदार दुनिया है। तोते ने हंसकर कहा, देखो, अच्छा करने वालों को हमेशा इनाम मिलता है। सोनू और तोते ने जमकर मस्ती की और फिर वापस गांव लौट आए। अगर आपको ये मजेदार कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।